ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਟੀਵੀ ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇੰਦਰਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਸੰਗੀੜਾ। ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਤੇ। ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀਕਰਨ ਕਿਹੜੀ ਨੌਕਰੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਲਈ ਆਈ ਵੱਡੀ ਖਬਰ। ਘਰਾਂ ਦੀ ਸੇਲ ਹੋਈ ਘੱਟ, ਜਾਣੋ ਇਸ ਦਾ ਕਾਰਨ। ਸੀਆਰਐਸ ਸਕੋਰ ਆਇਆ ਹੇਠਾਂ, ਨਿਕਲਿਆ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਦਾ ਟਰੈਕ। ਕੋਕੇਨ ਬਣਾਉਣ ਅਤੇ ਵੇਚਣ ਵਾਲੀ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਉੱਠੇ ਸਵਾਲ। ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੋਕੇਨ ਨਹੀਂ ਵੇਚ ਸਕਦੀ ਕੰਪਨੀ। ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਜਦੋਂ ਕੈਨੇਡਾ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨਾਂ ਵਿੱਚ ਸਵਾਲ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਥੇ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਪਾਰਟ ਟਾਈਮ ਜੌਬ ਕਰਨਗੇ। ਹੁਣ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਕਿਹੜੀ ਨੌਕਰੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਇਸ ਬਾਰੇ ਇੱਕ ਖਾਸ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਇੱਕ ਘੰਟੇ ਦਾ ਕਿੰਨਾ ਕਮਾ ਸਕਦੇ ਹਨ। ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਇਹ ਰਿਪੋਰਟ ਇਸ ਖਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰਾਂਗੇ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਕਾਫ਼ੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੌਕਰੀਆਂ ਦੇ ਆਪਸ਼ਨਸ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ। ਕੋਈ ਵੀ ਨੌਕਰੀ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਵਧੀਆ ਕਮਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। IRCC ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਪਾਰਟ ਟਾਈਮ ਜੌਬਸ ਬਾਰੇ ਦੱਸਿਆ। ਇਹ ਨੌਕਰੀਆਂ ਕੁਝ ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਹਨ। ਟੀਚਿੰਗ ਅਸਿਸਟੈਂਟਸ, ਜਿਸ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ$23 ਪ੍ਰਤੀ ਘੰਟੇ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਮਿਲਣਗੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਰਵਰ ਬਾਰਟੈਂਡਰ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਉੱਪਰ $16 ਪ੍ਰਤੀ ਘੰਟੇ ਅਤੇ ਟਿਪਸ ਅਲੱਗ ਤੋਂ ਮਿਲਦੇ ਹਨ। ਰਾਈਡ ਸ਼ੇਅਰ ਡਰਾਈਵਰ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਕਰਨ 'ਤੇ ਐਵਰੇਜ ਪੇ $19 ਪ੍ਰਤੀ ਘੰਟੇ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਹੈ। ਟਿਊਟਰ $30 ਪ੍ਰਤੀ ਘੰਟਾ, ਫ੍ਰੀ ਲਾਂਸਰ $23 ਪ੍ਰਤੀ ਘੰਟਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੋਰ ਵੀ ਕਈ ਨੌਕਰੀਆਂ ਨੇ ਜੋ ਕਿ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਇੱਥੇ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਣਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਵਿਭਾਗ ਵੱਲੋਂ ਅਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਜੋ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ 'ਤੇ ਕੁਝ ਘੰਟੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੀ ਸ਼ਰਤ ਹੈ, ਉਸਨੂੰ ਖਤਮ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਭਾਵ ਕਿ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਹੁਣ ਵੱਧ ਸਮਾਂ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਘਰਾਂ ਦੀ ਸੇਲ ਬਾਰੇ ਖਬਰ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਘਰਾਂ ਦੀ ਸੇਲ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਘੱਟ ਦਰਜ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਇਸ ਵਾਰ ਦੇਖਣ 'ਚ ਆਇਆ ਕਿ ਘਰਾਂ ਦੀਆਂ ਕੀਮਤਾਂ ਜਨਵਰੀ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਵੱਧ ਦਰਜ ਕੀਤੀਆਂ, ਪਰ ਪਿਛਲੇ ਮਹੀਨੇ ਤੇ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦੀ ਤੁਲਨਾ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਘੱਟ ਕਰ ਵੀ ਗਏ ਨੇ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਘਰਾਂ ਦੀ ਸੇਲ ਹੇਠਾਂ ਆਈ ਹੈ। ਸੇਲ ਵਿੱਚ 18% ਦੀ ਗਿਰਾਵਟ ਦਰਜ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਟੋਰਾਂਟੋ ਖੇਤਰ ਦੇ ਘਰਾਂ ਬਾਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ, ਜਿੱਥੇ ਬੋਰਡ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਫਰਵਰੀ ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਤੁਲਨਾ ਵਿੱਚ ਘਰਾਂ ਦੀ ਸੇਲ 18% ਘੱਟ ਹੋਈ ਹੈ। ਜੀ ਹਾਂ, ਗ੍ਰੇਟਰ ਟੋਰਾਂਟੋ ਏਰੀਆ ਹੋਮ ਪ੍ਰਾਈਸ ਤੋਂ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕਿ ਹੁਣ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਘਰਾਂ ਦੀ ਸੇਲ ਘੱਟ ਦਰਜ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਟੋਰਾਂਟੋ ਰੀਜਨਲ ਰੀਅਲ ਐਸਟੇਟ ਬੋਰਡ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਬਾਰੇ ਸਾਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਜਿੱਥੇ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਫਰਵਰੀ ਮਹੀਨੇ ਐਵਰੇਜ ਸੈਲਿੰਗ ਪ੍ਰਾਈਸ $1,95,617 ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜੋ ਕਿ ਜਨਵਰੀ ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਤੁਲਨਾ ਵਿੱਚ 5% ਵੱਧ ਹੈ। ਜਨਵਰੀ ਮਹੀਨੇ ਇਹ ਕੀਮਤ $1,38,390 ਦੀ ਦੱਸੀ ਗਈ। ਜ਼ਿਕਰਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਫਰਵਰੀ ਮਹੀਨੇ ਸੇਲ 4,783 ਦਰਜ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਜੋ ਕਿ ਇੱਕ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ 9,028 ਦੱਸੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਨਵਰੀ ਮਹੀਨੇ ਦੌਰਾਨ 3,094 ਦਾ ਅੰਕੜਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਸੀ। ਹੁਣ ਘਰਾਂ ਦੀ ਸੇਲ ਜੋ ਲਗਾਤਾਰ ਹੇਠਾਂ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਸ ਪਿੱਛੇ ਵਿਆਜ ਦਰਾਂ 'ਚ ਹੋਏ ਵਾਧੇ ਨੂੰ ਵੱਡਾ ਕਾਰਨ ਮੰਨਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਬੈਂਕ ਆਫ ਕੈਨੇਡਾ ਵੱਲੋਂ ਕਈ ਵਾਰ ਵਿਆਜ ਦਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਇਸ ਦਾ ਸਿੱਧਾ ਅਸਰ ਹਾਊਸਿੰਗ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਉੱਪਰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ। ਕਰੋਨਾ ਕਾਲ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਘਰਾਂ ਦੀਆਂ ਕੀਮਤਾਂ ਕਾਫ਼ੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਨ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਘਰ ਸੇਲ ਹੋ ਰਹੇ ਸਨ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਕਰੋਨਾ ਪੈਂਡਾਮਿਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਘਰਾਂ ਦੀ ਕੀਮਤ ਹੇਠਾਂ ਆਈ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਘਰ ਘੱਟ ਖਰੀਦੇ ਗਏ। ਇਸ ਦਾ ਵੱਡਾ ਕਾਰਨ ਸੀ ਜੋ ਲਗਾਤਾਰ ਵਿਆਜ ਦਰਾਂ 'ਚ ਵਾਧਾ ਹੋਇਆ। ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਚੰਗੀ ਖਬਰ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ CRS ਸਕੋਰ ਹੇਠਾਂ ਆਇਆ। ਹੁਣ ਤੱਕ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਦੇ ਕਈ ਡਰਾਅ ਐਲਾਨ ਕੀਤੇ ਗਏ। ਇਸ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਤਾਜ਼ਾ ਡਰਾਅ ਕੱਢਿਆ ਗਿਆ, ਉਸ ਵਿੱਚ CRS ਸਕੋਰ 40 ਅੰਕਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਧ ਹੇਠਾਂ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਬਾਰੇ ਕੀ ਹੈ ਪੂਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਖਬਰ ਵਿੱਚ ਦੱਸਾਂਗੇ। ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਦਾ ਜੋ ਤਾਜ਼ਾ ਡਰਾਅ ਕੱਢਿਆ ਗਿਆ, ਉਸ ਵਿੱਚ CRS ਸਕੋਰ ਹੇਠਾਂ ਆਇਆ। ਇਸ CRS ਸਕੋਰ 43 ਅੰਕ ਹੇਠਾਂ ਆਇਆ, ਜੋ ਕਿ ਚੰਗੀ ਖਬਰ ਹੈ। ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਰਿਫਿਊਜੀਜ਼ ਐਂਡ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਕੈਨੇਡਾ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਸਾਲ ਦਾ 6ਵਾਂ ਡਰਾਅ ਕੱਢਿਆ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਦਾ ਐਲਾਨ 1 ਮਾਰਚ ਸਾਲ 2023 ਦੌਰਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਡਰਾਅ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ਲ ਨੋਮੀਨੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ। ਇਸ ਡਰਾਅ ਵਿੱਚ ਕੁੱਲ 667 ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਕਿਸਮਤ ਜਾਗੀ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ CRS ਸਕੋਰ 748 ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਜ਼ਿਕਰਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਵਿਭਾਗ ਵੱਲੋਂ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਦੇ ਵੱਡੇ ਡਰਾਅ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਲਈ ਰੋਕੇ ਗਏ। ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇਹਨਾਂ ਡਰਾਅ ਨੂੰ ਐਲਾਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਲਗਾਤਾਰ ਇਹਨਾਂ ਡਰਾਅ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਕਈ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਜਾ ਚੁੱਕੇ ਨੇ।
इस बार का जो ताज़ा ड्रॉ निकलिया उस विच पीएनपी उम्मीदवारों नू इनविटेशन मिले हैं। इस तो पहला भी साल दौरान कई ड्रॉ ऐलान किए जा चुके ने। ते ताज़ा ड्रॉ दे विच एक खास गल हो रही उस कि सीआरएस स्कोर 43 अंक हेठा आया। कोकेन बनाने ते वेचन वाली कंपनी दे उपर सवाल खड़े किए जा रहे ने उन्हां वल्लों जिस गल नू लैके दावा किया गया। इस तो बाद ब्रिटिश कोलंबिया दे प्रीमियर ने उन्हां नू सवाल पूछे ने। कंपनी ने कहा सी कि उन्होंने हेल्थ कैनेडा वालों मंजूरी मिल गई है, पर हेल्थ कैनेडा इस बारे कुछ होर ही बोलता हुआ दिखाई देता। आम लोगों को कंपनी कोकेन नहीं बेच सकती। कोकेन बनाने और वेचन की मंजूरी मिलने का दावा करने वाली कंपनी तो ब्रिटिश कोलंबिया के प्रीमियर हैरान हैं। जी हाँ, ब्रिटिश कोलंबिया के प्रीमियर का कहना है कि वह ब्रिटिश कोलंबिया की एक कंपनी को हेल्थ कैनेडा द्वारा कोकेन रखन पैदा कर वेचन और वंडन का अधिकार मिलने के दावे तो हैरान ने। लैंगली शहर की लैब ने बयान दिता कि हेल्थ कैनेडा द्वारा 17 फरवरी को उन्होंने पदार्थों के डीलर के लाइसेंस के तहत एक सोध लई प्रवानगी दी। इस बारे प्रीमियर ने कहा कि जेकर हेल्थ कैनेडा ने अजिहा किया तो उन्होंने अजिहा सूबा सरकार को सूचित किए बिना क्यों किया। प्रीमियर ने कहा कि प्रोविंस जवाब वास्ते हेल्थ कैनेडा नाल संपर्क करेगा। ओवरडोज मौत दर नू रोकण वास्ते चल रहे यत्नां दा हवाला दिंदिआं प्रीमियर ने कहा कि ब्रिटिश कोलंबिया विच हर रोज औसतन 6 तों वध लोक मर रहे ने। एक बयान दे विच दस्सिआ गया कि हेल्थ कैनेडा ने लाइसेंस देण दे मापदंडां नू स्पष्ट करदे होए कहा कि कंपनी सिर्फ विज्ञानिक अते डॉक्टरी उद्देशां लई वेचण वाले लाइसेंस शुदा हन। हेल्थ कैनेडा ने कहा कि लैब सिर्फ उन्हां होर लाइसेंस धारकां नू वेच सकदी है जिन्हां कोल अपनी लाइसेंस ते कोकेन सूचीबद्ध है, जिवें कि फार्मासिस्ट, प्रैक्टिशनर, अस्पताल या फिर कुछ होर नू छोट दित्ती गई है। दसदीए कि ब्रिटिश कोलंबिया विच हाल ही कोकेन समेत 2.5 ग्राम तक दे नशीले पदार्थ रखण नू अधिकारित श्रेणी विचों बाहर कढ़िया गया। ब्रिटिश कोलंबिया विच साल 2015 दौरान ड्रग ओवरडोज दे मुद्दे नू लैके एमरजेंसी ऐलानी गई। सूबे विच साल 2019 दौरान ड्रग ओवरडोज नाल 984 व्यक्तियां दी मौत हो गई, जो कि साल 2020 दौरान 1700 तों वध व्यक्तियां दीआं जाना जाण बारे दस्या गया। 2021 दौरान 2224 लोगों की ड्रग ओवरडोज कारण जान गई है। इस तों इलावा हेल्थ कैनेडा के बयान विच कहा गया कि जेकर सख्त शर्तों की पालना नहीं की जा सकती तो हेल्थ कैनेडा कार्रवाई करन तों संकोच नहीं करेगा, जिस विच लाइसेंस नूं रद्द करना भी शामिल है। जहाज दे विच अचानक खराबी आ गई जिस कारण उसकी एमरजेंसी लैंडिंग करनी पै गई। जी हाँ, अजिहा एक मामला सामने आया जिथे दस्या गया कि जहाज जिस वेले उड़ान भर रहा सी तां अचानक उस विच खराबी आ गई, जिस तों बाद उसनूं अचानक ही एयरपोर्ट के उपर उतारना पै गया। की है पूरा मामला तुहानूं इस खबर विच दस्सांगे। चलदी उड़ान विच अचानक खराबी आई जिस कारण एमरजेंसी लैंडिंग करनी पै गई। दस्या जा रहा है कि उड़ान का इंजन बंद हो गया सी। हुण इस बारे वेस्ट जेट वालों जानकारी सांझी की गई, जिथे दस्या गया कि उन्होंने एक जहाज की इंजन की खराबी के कारण ब्रिटिश कोलंबिया के किलोना एयरपोर्ट से एमरजेंसी लैंडिंग करनी पई। किलोना RCMP के कॉन्सटेबल ने दस्या कि लोकल RCMP और फायर विभाग दोवें एयरपोर्ट एमरजेंसी अमले की मदद वास्ते पहुँच गए सन। उन्होंने कहा कि फौरी कार्रवाई कारण जहाज सुरक्षित लैंड कर गया तो एयरपोर्ट से आम वर्गा कामकाज बहाल हो गया। इस मौके फ्लाइट दे विच जिहड़े कुछ लोग बैठे हुए सन उन्हां वल्लों अपना तजर्बा सांझा कीता गया, जिन्हां विचों एक ने दस्या कि मैं खिड़की वाली सीट ते बैठी सी। दरअसल एन उस वेले इंजन वाले पासे कुछ खराबी आई। उसका कहना है कि काफ़ी जोरदार धमाका होया, इंज लगा जिवें कोई वड्डा झटका लगा होवे। इस तों इलावा फ्लाइट दे विच बैठे हुए कुछ लोगों वल्लों वीडियो भी बनाई गई है। हुण वेस्टजेट वालों पुष्टि की गई है कि उन्होंने कैमलूप्स तो कैलगरी जा रही फ्लाइट 3252 मशीनी खराबी कारण किलोना के एयरपोर्ट से लैंड करना पाया। इस फ्लाइट में 75 सवारियां मौजूद सन। वीरवार शामी 4:45 से यह फ्लाइट सुरक्षित लैंड हो गई। एक वड्डी कंपनी वालों कैनेडा विच सारे स्टोर बंद करने की तैयारी की जा रही है। कैनेडा विच नवे 13 स्टोर बंद होंगे, जिस कारण 2000 तो वध लोगों की नौकरी जाएगी। कंपनी वालों इसका कारण भी स्पष्ट किया गया कि आखिरकार वो अजिहा वड्डा कदम क्यों चुक रहे ने। नॉर्थस्ट्रॉम वालों अपने सारे स्टोर कैनेडा विच बंद किए जा रहे ने, जिस तों बाद कई लोगों की नौकरी चली जाएगी। इस कंपनी वालों फैसला लिया गया कि वो अपने 13 स्टोर कैनेडा विच बंद करन जा रहे ने। कंपनी साल 2014 विच कैनेडियन मार्केट अंदर दाखिल हुई सी। वीरवार नूं कंपनी ने कहा कि उसके सारे स्टोर बंद होणगे ते कैनेडा विच मौजूद सारे स्टाफ जाने की 2330 लोग इन्हां दी नौकरी चली जाएगी।
दस दिए कि नॉर्थस्टॉर्म एक डिपार्टमेंट स्टोर चेन है जो कि डिजाइनर कपड़े जुतियां अते होर भी कई चीजा बेचती है। कोर्ट फाइलिंग विच कंपनी ने कहा कि जदो तो इस स्टोर ने कैनेडा विच कारोबार शुरू किया उदो तो ही हर साल कंपनी ने पैसा गवाया है। कंपनी ने कहा कि असी साल 2014 विच लंबे समय दी अते टिकाऊ कारोबार करने दी योजना नाल कैनेडा आए सी, पर साड़ियां सारियां कोशिशां दे बावजूद अपने कैनेडियन कारोबार वास्ते सानू मुनाफे वाला राह नजर नहीं आउंदा। अदालत दी मंजूरी तो बाद 20 मार्च दे आसपास सारियां लोकेशंस ते सेल दा सिलसिला शुरू होवेगा, जिसनू की लिक्विडेशन सेल्स कहा जांदा है। कंपनी दी वैबसाइट ते तुरंत इस बारे जानकारी सांझी कर दित्ती गई। ग्राहकां वल्लों जो इस तो पहला ऑर्डर दित्ते गए ने उन्हां नू पूरा कीता जावेगा। दस दिए कि यह दूसरी वड्डी अमरीकी रीटेल चेन है जिसने कैनेडा विच अपना काम बंद करन दा ऐलान कीता। फरवरी महीने विच बैड बाथ एंड बियॉन्ड ने भी कैनेडा विच अपने पैंट स्टोरां नू बंद करन दा फैसला कीता। रिटेल एक्सपर्ट वालों भी इस बारे अपने विचार सांझे किए गए ते उन्हां वालों दस्या गया कि किवें कुछ कंपनियां नू घाटा सहना पै रहा है। एक व्यक्ति जंगल दे विच 31 दिन तक कीड़े खा के जिउंदा रहा। वह अपने ग्रुप तो अलग हो गया सी, जिस कारण मजबूरी उसनू 31 दिन तक जंगल विच रहना पै गया। इस दौरान कई बार उसने जानवरों के हमले का भी सामना किया। एक व्यक्ति जंगल विच जिस तरह जिंदा रहा उसने कईयां नू हैरान कर दिता। एक व्यक्ति 31 दिन तक कीड़े मकौड़े खा के जिंदा रहा ते इस तो इलावा उसने कई जानवरों के हमलों का भी सामना किया है। इस व्यक्ति की उम्र 30 साल के करीब दसी जा रही है, जो कि चमत्कारी तरीके दे नाल जंगल दे विच 31 दिन तक इकला रहा। एमेजॉन दे जंगलां विच उसने कीड़े मकौड़े खाधे। दस्या जा रहा है कि यह व्यक्ति अपने ग्रुप तो 25 जनवरी वाले दिन अलग हो गया। जिस वेले व्यक्ति जंगल विच इकला रह गया तो उस कोल सिर्फ शॉटगन ही हथियार सी, जिस नाल वह अपना बचाव कर सकता सी। इन्हां दिनां दे विच उसनू काफ़ी तरह के तजर्बे हुए ने, जिथे उसने मीह का पानी इकट्ठा किया अते इसनू पीता ते फिर खाण पीण दे विच उस कोल कोई भी विकल्प नहीं सी, उसने सिर्फ इत्थे कीड़े मकौड़े खाधे। इस तो इलावा कुछ रिपोर्ट्स दे विच इह भी दस्या गया कि इस वलों कई जानवरों के हमलों का भी सामना किया गया। इन्हां जानवरों दे विच जैगुआर, एलीगेटर अते होर भी कई शामिल सन। फिलहाल अजे तक यह तो स्पष्ट नहीं होया कि व्यक्ति अपने ग्रुप तो अलग किवें हो गया। जिस वेले अकोस्टा मिलिया है उसके हल्किया सट्टा आईया हुई सन। ये सट्टा उसके चेहरे ते पैर ते आईया, जिस कारण उसनु अस्पताल विच भर्ती करवाया गया। कैनेडा के एक सूबे तो मनुखी तस्करी का वड्डा मामला सामने है, जिस खिलाफ ऑपरेशन चलाया गया सी। ऑपरेशन विच कामयाबी मिली है, 64 जानियां नू रेस्क्यू किया गया। इन्हां विच औरतां अते व्यक्ति दोनों ही शामिल दसे गए ने। अधिकारियों वालों इस बारे पूरी डिटेल जनता की गई। कैनेडा के सूबे ओंटेरियो तो मनुखी तस्करी का एक वड्डा मामला सामने है, जिथे अधिकारियों वालों 64 मैक्सीकन रेस्क्यू किए जाने बारे दसिया गया है। अधिकारियों वालों इस बारे जानकारी सांझी करदिया दसिया गया कि उन्हां वालों इंटरनेशनल लेबर ट्रैफिकिंग रिंग का पर्दा फाश किया है ते 64 मैक्सीकन नैशनल्स नू रेस्क्यू किया गया। यॉर्क रीजनल पुलिस के डिप्टी वालों दस्या गया कि एक प्रोजेक्ट के तहत उन्होंने इस बारे जानकारी मिली सी, जिस संबंधी कार्रवाई करदिया 64 जानिया नू सुरक्षित बाहर कढ़िया गया है। जिस तरह के हालातों के विच उह सन, अधिकारी इस सब देख के हैरान हो गए। ऑफिसर्स का कहना है कि नवंबर 2022 दौरान उन्होंने एक जानकारी मिली सी कि कुछ मैक्सीकनस के नाल बुरा व्यवहार किया जा रहा है। उस वेले तो ही जांच पड़ताल जारी सी। ऑफिसर्स की दसन मुताबक इन्हां काम करन वाले वर्करस नू प्राइवेट बसां दे राहीं काम वाली थां दे उपर लैके जाया जांदा तां फिर सीधा उन्हां नू इत्थों वापस लैके आया जांदा। इन्हां वर्करां दे नाल कोई चंगा व्यवहार नहीं हो रहा सी। ये जानकारी ग्रेटर टोरंटो एरिया दे नाल जुड़ी हुई है, जिस बारे उन्हां वल्लों डिटेल सांझी कीती गई है। इस तो बाद 8 फरवरी दौरान कुछ पुलिस फोर्सेज वल्लों GTA विच सर्च वारंट एग्जीक्यूट किए गए। इत्थे वॉगन टोरंटो मिसिसागा इन्हां दीआं 5 प्रॉपर्टीज़ दे उपर छापा मारिया गया, जिस दौरान 64 वर्करां नूं एग्जीक्यूट किया गया। इन्हां विच व्यक्ति अते औरतां दोनों ही शामिल सन, जिन्हां दी उम्र 20 तों 40 साल दे विचकार दसी जा रही है। हुण अधिकारियों वल्लों इस संबंधी कार्रवाई करदिआं 5 जणिआं नूं गिरफ्तार भी किया गया, जिन्हां विच 3 मेल अते 2 औरतां शामिल हन। पुलिस अधिकारियों का कहना है कि इन्हां खिलाफ चार्जस लगाए गए ने ते उन्हां वल्लों वधेरे जांच पड़ताल की जा रही है। फिलहाल जिहड़े रेस्क्यू किए गए लोग ने उन्हां दी
पहचान जनतक नहीं की गई, सिर्फ यही दसिया गया कि वह मैक्सीको के नाल जुड़े हुए हैं। अधिकारी मामले के संबंध में वधेरे जांच पड़ताल कर रहे हैं, जिस तो बाद अगली अपडेट उन्हां वालों जारी की जाएगी। वैनकूवर में एक बड़े असॉल्ट का मामला सामने आया, जिस तो बाद 3 जनों को अस्पताल भर्ती करवाया गया। पुलिस ने हुण तक की अपडेट ट्विटर राही साझी की, जिथे बहुता कुछ अजे स्पष्ट नहीं किया गया। डाउनटाउन वैनकूवर के एक गंभीर असॉल्ट का मामला सामने आया, जिस तो बाद 3 जनों को अस्पताल भर्ती करवाया गया। वैनकूवर पुलिस वालों इस घटना के बारे जानकारी सांझी करदियां दस्सिया गया कि उन्होंने 3 जनों को अस्पताल विच पहुंचाया है। वैनकूवर पुलिस का इस मामले बारे ट्वीट भी सामने आया, जिथे उन्होंने दस्सिया कि यह मामला ग्रैनविले ते नेल्सन स्ट्रीट के नेड़ों सामने आया है, जिसकी उन्होंने वालों जांच पड़ताल की जा रही है। पुलिस अधिकारियों वालों लगातार मामले के बारे ट्वीट किया जा रहा है, पर अजे इस बारे कोई बहुती जानकारी सांझी नहीं की गई। पुलिस अधिकारियों वालों ये पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि इत्थे ये हमला किस वालों किया गया। इस दौरान जिहड़े जख्मी हुए ने उन्हां पीड़ितों की पहचान भी जनतक नहीं की गई। पुलिस अधिकारियों का कहना है कि वह मामले की वधेरे जांच पड़ताल कर रहे हैं, जिस तों बाद अगली अपडेट उन्हां वालों दित्ती जाएगी। फिलहाल इन्हां तमाम गल्लां का उन्हां वालों जिक्र किया गया, जो तुहाडे नाल इस खबर विच सांझियां कीतियां ने। मनुखी तस्करी का जो वड्डा मामला सामने आया, उस बारे पुलिस ने जानकारी साझी की। जो प्रोजेक्ट उन्हां वल्लों लंबे समय तो चलाया जा रहा है, उस बारे डिटेल दिंदिया दस्सिया गया कि आखिरकार उन्हां नूं कामयाबी किवें मिली। मनुखी तस्करी के खिलाफ जो प्रोजेक्ट चलाया गया, उस संबंधी पुलिस अधिकारियों वल्लों जानकारी साझी की गई है। उन्हां वल्लों दस्सिया गया कि किवें उन्होंने मनुखी तस्करी का पर्दाफाश किया ते 64 जणियां नूं रेस्क्यू किया है। इस मामले बारे की अपडेट जारी की गई, आओ तुहानू सुनांदे हां। With you on Project Norte is as disturbing as it is compelling. When you hear the term human trafficking, you often think of sex trafficking of women and children, and you'd be right. But human trafficking also refers to organized trafficking of people, sometimes foreign workers, by crime groups operating across international borders. These workers are coerced with promises of a better life, decent wages, quality housing, and eventually documentation. These are almost always false promises. As Detective Sergeant McBride will detail shortly, the victims in this case, 64 of them, were subject to deplorable living and working conditions with no way out. People that have been trafficked and exploited in this way are often desperate. They're scared to seek help, worried that they may be the ones arrested and deported, and fearful of retribution from their traffickers. We're here today to provide the details of this investigation, but more importantly, we're here to send a message to anyone finding themselves in a similar situation. And that message is, we are here to help. Nosotros estamos aquí para ayudarte. Police, CBSA, Victim Services of York Region, and the Canadian Center to End Human Rights Human Trafficking are only a few of the organizations able to help. York Regional Police is experienced in large-scale investigations, but as a result of the sheer number of victims and their needs for supports, we are grateful for their assistance. Of the numerous community groups who provided shelter, food, clothing, medical assistance, and other supports. ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਵੱਲੋਂ ਮੈਨੀਟੋਬਾ ਵਾਸਤੇ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜੋ ਕਿ ਚਾਈਲਡ ਕੇਅਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਨੀਟੋਬਾ ਦੇ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਸਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਨਿਊਜ਼ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਨਵੀਂ ਯੋਜਨਾ ਸੰਬੰਧੀ ਸਾਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਵੱਲੋਂ ਚਾਈਲਡ ਕੇਅਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੈਨੀਟੋਬਾ ਦੇ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। एक कॉन्फ्रेंस विनीपेग के विच देखण नूं मिली है, जिथे प्रधानमंत्री वालों चाइल्ड केयर के बारे वड्डा ऐलान किया गया। इस मौके ते उन्हां वालों की कुछ कहा गया, आओ तुहानूं सुनाउंदे हां। Say, when we moved forward a couple of years ago as a federal government to say we wanted to make $10 childcare a reality right across the country, and we were going to work with the provinces to do that, we knew that it wasn't enough to just make childcare spaces more affordable.
We needed to make sure that they were high quality and that there were more spaces, which is why I was glad to hear Dan highlight the announcement that was made a while ago around a pay grid for early childhood educators to make sure that people know that that's a career that they will be supported in, that they can support a family, that it's valued by society. So increasing the wages for early childhood educators is an important piece of it, as is adding spaces that are high quality and affordable across the system. And I know Manitoba has made significant investments in creating more spaces, and there's more work to do. One of the things that we saw, even as we were drawing on a Quebec model, where for years now the average childcare fees in Quebec are $8.50, there's still a lack of spaces. So the money we put forward for childcare in Quebec went towards creating more spaces, and there's continuing to be more work to do. So we are aware that we need to see more spaces created, and we're going to continue to work and encourage Manitoba to create those, work with municipalities to do it, but also make sure that those spaces are where they need to be across the country. More spaces in rural and Indigenous communities. More spaces that are in French for the Francophone communities. Protections of official language minorities are extraordinarily important. These are things that are built into the agreements that we're happy to see Manitoba make significant advances on, and we'll continue to be there to help them do even more. America de border de upar sakti karan di tyari kiti ja rahi hai jis de naal asylum seekers nu rokya javega. Biden prashasan ne ajiha proposal lyanda jekar oh pass ho gaya ta fir 11 mai to is nu lagu kar ditta javega. Biden sarkar valo gair kanuni tarike बॉर्डर टपके आने वालों से रोक लगाने की तैयारी की जा रही है। हुण बाइडन सरकार वालों एक सख्त कानून लिया गया जिस नाल असाइलम सीक करन वालों से रोक लग सकती है। जी हाँ, बाइडन प्रशासन वालों ये तैयारी मई महीने वास्ते की जा रही है, जिथे एक नवी योजना दे विच दस्या गया है कि हुण माइग्रेंट्स वास्ते अमरीका विच दाखिल होना होर भी औखा हो जाएगा। जेकर कोई भी असाइलम सीकर किसी होर देश राही अमरीका दे विच दाखिल हुंदा है तां पहलां उस नूं उस देश दे विच असाइलम क्लेम करनी होएगी जिस देश राही ओह आउण दी कोशिश कर रहा है। उदाहरण दे तौर दे उपर जेकर कोई असाइलम सीकर मैक्सीको दे राही अमरीका आउण जा रहा है तां पहलां उस नूं मैक्सीको दे विच असाइलम क्लेम करनी पएगी, या फिर इस तों इलावा ਉਹ ਮਾਈਗ੍ਰੈਂਟ ਇੱਕ ਐਪ ਦੇ ਰਾਹੀਂ US ਆਫੀਸ਼ੀਅਲ ਨਾਲ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਉਹ ਅਜਿਹਾ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਕਾਮਯਾਬ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਸਨੂੰ ਬਾਰਡਰ ਪਾਰ ਕਰਨ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗੀ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਯੋਜਨਾ ਟਰੰਪ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵੱਲੋਂ ਲਿਆਂਦੀ ਗਈ ਸੀ, ਪਰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਇਹ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕੀ ਤੇ ਹੁਣ ਬਾਈਡਨ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵੱਲੋਂ ਵੱਧ ਰਹੇ ਅਸਾਈਲਮ ਸੀਕਰਸ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦਿਆਂ ਇਹ ਨਵਾਂ ਕਦਮ ਚੁੱਕਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਸ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ਲ ਅਡਲਟਸ ਅਤੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਲਾਗੂ ਹੋਏਗਾ। ਜਿਹੜੇ ਇਕੱਲੇ ਬੱਚੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਉੱਪਰ ਇਹ ਨਿਯਮ ਲਾਗੂ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ। ਹੁਣ ਜੇਕਰ ਇਸ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ਲ ਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਤੇ ਮਈ ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਇਹ ਲਾਗੂ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ, ਜਿਸ ਬਾਰੇ US ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਆਫ ਹੋਮਲੈਂਡ ਐਂਡ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਨਵਾਂ ਨਿਯਮ 11 ਮਈ ਤੋਂ ਲਾਗੂ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਜੇਕਰ ਅਜਿਹਾ ਨਿਯਮ ਲਾਗੂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਹ 2 ਸਾਲਾਂ ਤੱਕ ਰਹੇਗਾ। ਇਸ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਣ ਦਾ ਆਪਸ਼ਨ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਲਗਾਤਾਰ ਅਸਾਈਲਮ ਸੀਕਰਸ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਵਧਦੀ ਹੋਈ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ। ਸਰਕਾਰੀ ਅੰਕੜੇ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਕਿ ਹਰ ਮਹੀਨੇ 2 ਲੱਖ ਦੇ ਕਰੀਬ ਮਾਈਗ੍ਰੈਂਟਸ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਹੋਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਤੇ। ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀਕਰਨ ਕਿਹੜੀ ਨੌਕਰੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਲਈ ਆਈ ਵੱਡੀ ਖਬਰ। ਘਰਾਂ ਦੀ ਸੇਲ ਹੋਈ ਘੱਟ, ਜਾਣੋ ਇਸ ਦਾ ਕਾਰਨ। CRS ਸਕੋਰ ਆਇਆ ਹੇਠਾਂ, ਨਿਕਲਿਆ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਦਾ ਟਰੈਕ। ਕੋਕੇਨ ਬਣਾਉਣ ਅਤੇ ਵੇਚਣ ਵਾਲੀ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਉੱਠੇ ਸਵਾਲ। ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੋਕੇਨ ਨਹੀਂ ਵੇਚ ਸਕਦੀ ਕੰਪਨੀ। ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਹੀ। ਫਿਲਹਾਲ ਮੈਨੂੰ ਦਬਰੀਤ ਕੌਰ ਸੰਗੇੜਾ ਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਰਹੋ TV ਪੰਜਾਬ।